ओ नो, अरे बाबा ये क्या हो रहा है? अरे ये तो टाइगर ने देखो मेरे बेबी को जबरे में फंसा लिया है। देखो ये अटैक कर लिया है। चलो इसको तो हेल्प करना पड़ेगा। चलो ये तो तुम तो बहुत ही गंदे टाइगर हो, ये मेरे बेबी को क्यों फंसे लिए हो? चलो ये देखो टॉम के पास देखो दो दो गन है। टॉम भाई तुम्हारे एक गन मुझे चाहिए। चलो ये देखो AK-47 गन। वाह ये देखो कितनी प्यारी गन। वाह ये तो बहुत ही अच्छे गन है टॉम। और देखो वाह ये गन मुझे चाहिए, ये तो बहुत ही बड़े है। चलो इस गन को लेना पड़ेगा। वाह ये देखो कितनी जोर जोर से साउंड कर रहा है और शूट कर रहा है, ये तो बहुत ही अच्छा है। चलो टॉम भाई इस गन को मुझे चाहिए, इस गन को लेना है, इस गन को लेना है। और उस टाइगर को, ये तो बहुत ही गंदे टाइगर, इसको मारना है। चलो इस गन को लेते हैं। चलो इसको अभी शूट करो। अरे ये तो नहीं मर रहा है, मारो मारो। बहुत ही अच्छा, ये तो मर गया। ये देखो टाइगर मर गया। चलो टॉम तुम इस गन को ले लो, तुम्हारा गन। थैंक यू थैंक यू थैंक यू, तुमको बहुत ही थैंक यू। चलो ये देखो बेबी, चलो बेबी तुम उठ जाओ। चलो इधर बैठ जाओ, मैं तुम्हारे लिए कुरकुरे और बहुत सारे खाने का चीज़ ले आऊँगा। चलो तुम इधर बैठी रहना, ओके। चलो चलो तुम इधर बैठी रहना, मैं आता हूँ। रूपाली तुम चलो जल्दी से चलो, बेबी के लिए बिस्किट लेना है। चलो जल्दी से ट्रैक्टर को स्टार्ट करो, तुम जल्दी से जाओ। चलो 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 रुक जाओ। ये देखो टकला दुकान दिया है। देखो टकला के पास देखो कितने सारे पार्ले जी बिस्किट है। चलो इस बिस्किट को ले जाते हैं और बेबी को देते हैं। चलो ये देखो एक लिया हूँ, देखो सब लेना है। चलो जल्दी से लोड करो जल्दी से लोडिंग करो। देखो 5 पार्ले जी बिस्किट है। चलो हम सबको ले लेते हैं, बाद में टकला को पैसा दे दूंगा। टकला चलो चलो इसको ले ले आहूँ। चलो टकला तुमको बाद में पैसा दूंगा, अभी मेरे पास पैसा नहीं है। चलो ट्रैक्टर को स्टार्ट करो। रोको अभी रोको भाई रोको। ये देखो रुक गया। चलो अभी इस बिस्किट को दे देते हैं बेबी को। चलो बेबी तुम इस बिस्किट को खा लो जल्दी से। चलो खा लो। देखो कितने सारे बिस्कुट है, तुम इस बिस्किट को खा लो जल्दी से। मैं बाद में तुम्हारे पास फिर से आऊँगा, तुम्हारे कोई परेशान नहीं होगा। चलो तुम इस बिस्किट को खा लो, ओके। बाय बाय तुमको, बाय, अभी बाद में मिलते हैं, हाँ ओके चलो। ओ नो, इधर देखो कितनी प्यारी ट्रेन, और ट्रेन के ऊपर देखो ओए रूपाली बैठा है ट्रेन के ऊपर। चलो रूपाली, वाह ये तो तुम्हारे बहुत प्यारी ट्रेन है, देखो कितनी कलरफुल है। चलो ट्रेन को हम ऑन कर दो। वाह ये देखो, ओ नो ओ नो ओ नो ओ नो, ये क्या हो रहा है? अरे ट्रेन के पटरी में तुम लोग क्या कर रहे हैं? ये तो रूना का, ओ ये तो रूना है। और इधर देखो रूपाली का बहन है ये। अरे इधर देखो, ओ ये तो हॉर्स का शेर है। अरे ये शेर वो हॉर्स का है, ये देखो इधर हॉर्स है। चलो हॉर्स तुम अभी घास खाओ, ओके तुम घास खाओ इधर। चलो चलो अभी घास खाते रहो। चलो पहले हम ट्रेन को ऑफ करना पड़ेगा। और चलो इस रूना को, चलो तुम रूना इधर बैठे रहना, ओके। चलो इधर बैठे रहना, ओके। और इधर देखो वो मुर्गी है, और देखो डांसिंग डक, और इधर देखो मधुमक्खी, वाह कितनी प्यारी। चलो मुर्गी तुम अंडा दे दो जल्दी से। चलो देखना गाइस, ये मुर्गा अंडा दे देगा। वाह ये देखो अंडा बाहर निकल आ रहा है, ये देखो वाह ये देखो, हो ये तो 3 अंडा बाहर निकल आया है। वाह ये तो बहुत ही अच्छे है, देखो कितनी प्यारी अंडे हैं। चलो इस अंडे को हम एक काम करते हैं, चलो हम डाक को देते हैं। चलो डाक तुम अंडा को खा लो। चलो खाकर तुमको डांस करना है, ओके अंडा खा लो, ओके खा लिए हो, चलो खा लो। चलो तुम अभी ऑफ हो जाओ, अभी और अंडा नहीं चाहिए मुझे, बाद में अंडा देना। चलो इधर रुक जाओ, ओके डाक तुम डांस करने लगो, डांस करो। चलो तुम्हारा डांस देखना है अभी। चलो देखते हैं एक एक करके। वाह तो बहुत ही अच्छा डांस कर रहा है, देखो कितनी प्यारे डांस कर रहा है। चलो डांस करते रहो। ये देखो वाह बहुत ही अच्छे डांस कर रहा है, ओके ओके ओके। चलो चलो हो गया और डांस मत करो। अरे भाई रुक जा, अरे ये तो थक जाएगा तुम बार बार। अरे भाई रुक जा, गिर जाएगा, रुक जा। चलो पहले रोक कर देता हूँ इसको, रोक के नहीं तो नहीं रुकेगा। और इधर देखो मधुमक्खी, चलो तुम भी डांस करके दिखाओ। चलो तुम्हारा भी डांस देखना है। वाह ये देखो गाना गा रहा है और डांस कर रहा है, देखो आगे पीछे घूम रहा है और पंखा भी ऊपर नीचे हो रहा है। ये तो बहुत ही अच्छा डांस कर रहा है। ओके भाई ओके बहुत डांस कर लियो तुम, अभी ऑफ हो जाओ, ओके। चलो चलो अभी रुक जाओ,
चलो तुम तीनों लाइन में आ जाओ। चलो डक तुम सामने आ जाओ। देखो तीनों अभी कितनी प्यारी लग रहा है। ये तो बहुत ही अच्छे हैं तुम लोग। चलो तुम्हारे ओ नो, इधर देखो। अरे ये तो डायनासोर है। ओ नो नो, ये रेबिट को देखो जबरे में फंसा लिए है। अरे इसको तो हेल्प करना पड़ेगा। अरे किसी को मदद लेना पड़ेगा। चलो चलो जल्दी से किसको मदद लेते हैं। चलो स्पाइडरमैन, चलो अच्छा अच्छा अच्छा, इसको गोली मारना है। चलो गोली मार के उड़ा दो। ये तो बहुत ही गंदे डायनासोर है। चलो इसको मारो, गोली मारो। वाह, ये तो मर गया है। बहुत ही अच्छा, थैंक यू स्पाइडरमैन, तुम तो बहुत ही अच्छा काम किए हो। चलो रेबिट को बचा लिए हो। चलो तुम इधर बैठ जाओ। चलो रेबिट तुम अभी तुम्हारे मम्मा के पास जा सकते हो। चलो उठ जाओ उठ जाओ। ये देखो रेबिट उठ गया। अभी रेबिट बहुत ही खुशी में लग रहा है। चलो रेबिट तुम जाओ, तुम्हारे मम्मा के पास जाओ। ओके, देखो गाइस अभी देखो कितना खुश लग रहा है रेबिट। चलो रेबिट तुम जाओ जाओ जाओ, जल्दी से जाओ। ये देखो रेबिट जा रहा है घर में। चलो जाओ जाओ घर में जाओ। देखो कितनी प्यारी, देखो ऊपर देखो घूम रहा है पंखा। चलो चलो जाओ जाओ जाओ। ओ नो, इधर देखो डंपर येलो कलर। ओ नो, इधर तो मिट्टी के नीचे। अरे कबूतर को कौन काट दिया मिट्टी के नीचे। चलो जैसे जल्दी से जाओ, ये कबूतर को बाहर निकालना है। अरे इधर तो बहुत सारे व्हीकल भी गड़ा है मिट्टी के नीचे। कौन ऐसे काम करते हैं भाई। चलो चलो कबूतर को निकालो जल्दी से। ये देखो कितनी प्यारी कबूतर है। चलो कबूतर को हम डंपर में रखते हैं। चलो डंपर में रखते हैं। और ये देखो ये क्या है। अरे देखो देखो खुदाई करो जल्दी से। ओरे बाप रे, ये तो डोरेमोन है। अरे डोरेमोन को निकालो जल्दी से। ये देखो कितनी प्यारी डोरेमोन। चलो डोरेमोन तुमको मैं बसा लिया हूँ। चलो तुम भी बैठ जाओ, डंपर पर बैठ जाओ। चलो चलो चलो। और ये क्या है। वाह, ये तो वाह रेड कलर का एक लग्जरी कार है। वाह कितनी प्यारी कार है देखो। वाह, ये देखो कितनी प्यारी लग रहा है। चलो इस कार को मैं डंपर में रख देता हूँ। देखो कितने सारे मिल गए। और भी है। ये क्या है। वाह, और एक, ये तो 4x4 जीप। वाह, ये तो बहुत ही अच्छा जीप है। चलो इस जीप को भी हम ले लेते हैं। चलो जीप को भी हम डंपर पर रख देते हैं। देखो कितनी प्यारी डंपर, क्या है बोलते हैं इसको, 4x4 जीप। चलो चलो गाइस, चैनल को सब्सक्राइब कर दो एंड वीडियो को लाइक कर दो। चलो डंपर तुम इन लोगों को घर में ले जाओ। ओके, जाओ जाओ जाओ। चलो गाइस, आज के लिए इतना ही।